आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? उत्तर है स्वामी दयानंद ने। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? उत्तर है गुरुमुखी। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? उत्तर है कन्याकुमारी। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? उत्तर है अरुणाचल प्रदेश में। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? उत्तर है मधुमेह में। अगला प्रश्न है बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? उत्तर है असम। अगला प्रश्न कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? उत्तर है विटामिन सी। अगला प्रश्न है भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? उत्तर है विलियम बेंटिक। नेक्स्ट क्वेश्चन कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? उत्तर है चीन में। बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? उत्तर है सिद्धार्थ। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? उत्तर है राष्ट्रपति। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? उत्तर है विटामिन ए। पोंगल किस राज्य का त्योहार है? उत्तर है तमिलनाडु। गिद्धा और भांगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य हैं? उत्तर है पंजाब। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? उत्तर है जॉन लोगी बेयर्ड ने। अगला प्रश्न भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? उत्तर है रजिया सुल्तान। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? उत्तर है गलफड़ों से। अगला प्रश्न है इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? उत्तर है भगत सिंह ने। अगला प्रश्न है जलियांवाला बाग हत्याकांड कब व कहां हुआ था? उत्तर है 1919 में हुआ था और इसका स्थान अमृतसर था। 1939 में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? उत्तर है फॉरवर्ड ब्लॉक। अगला प्रश्न है पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? उत्तर है लाला लाजपत राय जी को। अगला प्रश्न है सैंडर्स की हत्या किसने की थी? उत्तर है भगत सिंह जी ने। अगला प्रश्न है 1857 के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? उत्तर है मंगल पांडे। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? उत्तर है सरोजिनी नायडू। अगला प्रश्न है माउंट एवरेस्ट पर 2 बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? उत्तर है संतोष यादव। अगला प्रश्न ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? उत्तर है राजा राममोहन राय के द्वारा। अगला प्रश्न है स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? उत्तर है मूल शंकर। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? उत्तर है दयानंद सरस्वती जी ने। अगला प्रश्न देखते हैं रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? उत्तर है स्वामी विवेकानंद जी ने। अगला प्रश्न है वास्को डी गामा भारत कब आया था? उत्तर है 1498 में। वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? उत्तर है पुर्तगाल का। हवा महल कहाँ स्थित है? उत्तर है जयपुर में। सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? उत्तर है गुरु नानक जी को। अगला प्रश्न दोस्तों सिखों का प्रमुख त्योहार कौन सा है? उत्तर है बैसाखी। अगला प्रश्न है लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? उत्तर है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? उत्तर है सुभाष चंद्र बोस जी को। आगे, दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का नाम क्या है? उत्तर है विजय घाट। आगे बढ़ते हैं, महाभारत के रचयिता कौन है? उत्तर है महर्षि वेद व्यास जी। आगे बढ़ते हैं, अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी थी? उत्तर है चाणक्य। इन्हें कौटिल्य भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? उत्तर है लाल बहादुर शास्त्री जी ने। अगला प्रश्न है, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? उत्तर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला प्रश्न है, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? उत्तर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? उत्तर है 8 मई को। अगला प्रश्न है, सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश जाना जाता है या प्रसिद्ध है? उत्तर है जापान। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? उत्तर है 8 मार्च को। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? उत्तर है गोवा। ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? उत्तर है केरल। दिल्ली भारत की राजधानी कब बनाई गई थी? उत्तर है 1911 को। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? उत्तर है शुक्र। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? उत्तर है बाघ। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? उत्तर है मोर। अगला प्रश्न दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? उत्तर है गंगा डॉल्फिन। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? उत्तर है आम। अगला प्रश्न दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? उत्तर है कमल। भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? उत्तर है बरगद। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? उत्तर है हॉकी। भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई में अनुपात कितना होता है? उत्तर है 3:2 का। भारत का राष्ट्रीय गान किसने लिखा था? उत्तर है रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। भारत का राष्ट्रगीत कौन सा है? उत्तर है वंदे मातरम। भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? उत्तर है बंकिम चंद्र चटर्जी जी ने। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा था? उत्तर है नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने। हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? उत्तर है शक संवत। अगला प्रश्न हमारा दोस्तों, राष्ट्रगान गाने की अवधि कितनी होती है? उत्तर है 52 सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी? उत्तर है हेनरी बेकरल ने। आगे बढ़ते हैं, पेस मेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? उत्तर है हृदय। अगला प्रश्न दोस्तों, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? उत्तर है पीयूष ग्रंथि को। अगला प्रश्न दोस्तों, कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? उत्तर है हीरा। आगे बढ़ते हैं, किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? उत्तर है तांबा। अंतर्राष्ट्रीय यात्री को वायव्य
आकाश कैसा दिखाई पड़ता है? उत्तर है काला। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? उत्तर है गैलीलियो ने। दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर हमारे इस वीडियो में आपको किसी भी प्रश्न पर कोई डाउट है तो हमें जरूर लिखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो सब्सक्राइब करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन लाइक जरूर करें। अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज इसे शेयर करें फेसबुक में, व्हाट्सएप में, लिंक्डइन में, ट्विटर में और इंस्टाग्राम में, जिसमें भी आपका अकाउंट हो अपने दोस्तों के साथ आप इसे शेयर करें। और हमारे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इसी के साथ दोस्तों मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जब तक आप स्वच्छ रहें और स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।